ये देखो बच्चों, हाँ ओ नो नो नो, ये देखो यहाँ पे गाड़ियाँ क्यों खड़ी हैं। ओहो, 3 गाड़ी। चलो चलो आगे देखते हैं क्या है यहाँ पे। तो गाड़ियों को जाम लग गया, ट्रैक्टर चलते हैं। ओ नो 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 नो, ये देखो, अरे बाप रे, अरे ये तो चिंकी है। चिंकी का तो एक्सीडेंट हो गया। ओ नो नो, अरे हाँ ये देखो मिंकी रो रही है बच्चों। अरे बाप रे, ओ नो नो, हमें जो है ना चिंकी को बचाना चाहिए। ये देखो, ओहो बदमाशों की गाड़ी है ये, ब्लैक थार। ये देखो, बदमाशों ने ये गाड़ी जो है ना चिंकी के ऊपर चढ़ा दी। हमें जो है ना चिंकी को बचाना चाहिए बच्चों। चलो चलो, हम इससे ही बड़ी एक थार लेके आते हैं, अपने ट्रैक्टर से जाते हैं, तभी जो है ना चिंकी को बचाएंगे। चलो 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 बच्चों, हाँ ये देखो ट्रैक्टर। अरे वाह, ये देखो हमारे पास थार है। इस थार को हम चिंकी को बचाते हैं। चलो चलो बच्चों, ये देखो इस थार से हम इस वाली थार के टक्कर मारते हैं। ये देखो, हाँ वाह, अरे ये देखो चिंकी। अरे ये देखो चिंकी की तो बच्चों चोट लग गई है। अब अपने पुलिस के पास चलते हैं, फिर हॉस्पिटल लेके जाएंगे। इस ब्लैक थार वाले को जो है ना हम पकड़वा देते हैं पुलिस के हवाले। चलो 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 चलो, पुलिस को लेने चलते हैं। और ये चिंकी को हम यहाँ पे अपनी थार पे बिठा देते हैं, और जो है ना मिंकी की गाड़ी से चलते हैं। ये देखो मिंकी मिंकी, चलो चलो पुलिस के पास। ये देखो पीप पीप, हाँ वाह। और ये देखो बच्चों पुलिस की गाड़ी। अरे पुलिस को हम लेके चलते हैं। चलो चलो, पुलिस को तो हम लेके चलते हैं, और पुलिस को जो है ना लेके जाके उसको बदमाशों की गाड़ी को पकड़वाते हैं बच्चों। चलो चलो चलो, ये देखो यूं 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 यूं, वाह। अरे बाप रे, ये देखो ये थार है, ब्लैक थार बदमाशों की। अब जो है ना पुलिस इसको पकड़ के ले जाएगी। पुलिस ने ये देखो उसके आगे लगा दी अपनी गाड़ी। ओ वाह, ये देखो अब ये पुलिस जो है ना इसको कहीं नहीं जाने देगी। पुलिस की गाड़ी देखो आगे लगी है थार के। चलो चलो, हमने पुलिस के हवाले कर दिया इस ब्लैक थार वाले को, और हम चलते हैं चिंकी को बचाने के लिए हॉस्पिटल लेके बच्चों। ये चिंकी की तो बहुत चोट लगी है। चलो ये मिंकी की गाड़ी से लेके चलते हैं चिंकी को ना। चलो चलो चलो। अरे ये तो देखो इसमें आने रही है, चिंकी की तो बहुत चोट है। अरे ऐसा करते हैं, हम एम्बुलेंस लेके आते हैं बच्चों। एम्बुलेंस को कॉल करते हैं। ये देखो एम्बुलेंस आने वाली वहाँ है। यूं यूं यूं, ये देखो वाह, एम्बुलेंस आ गई ना। चलो चलो बच्चों, एम्बुलेंस पे हम लेके चलते हैं चिंकी को, और ये मिंकी अपनी गाड़ी से आ जाएगी। हाँ चलो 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 बच्चों, एम्बुलेंस से चलते हैं हम अपनी चिंकी को लेके हॉस्पिटल। ये देखो वाह, ये देखो, हाँ यूं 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 यूं, ये देखो एम्बुलेंस जा रही है, कितनी प्यारी लग रही है। ओ वाह, ये देखो हम आ गए यहाँ पे ना। ओहो, ये देखो हॉस्पिटल। और ये देखो हॉस्पिटल में तो गेट लगा हुआ है, इसके अंदर हम चले जाते हैं, और हम अपनी चिंकी को यहीं बिठा देते हैं। तो डॉक्टर आगे इसको इलाज कर देंगे ना चिंकी का। वाह, ये देखो अब मिंकी भी आने वाली है। मिंकी भी यहीं पे आ जाएगी, है ना। मिंकी की गाड़ी देख तो आने वाली है। ये देखो वाह, मिंकी की गाड़ी आ गई। चलो चलो, मिंकी को भी यहीं गाड़ी खड़ी कर देते हैं ना मिंकी की। ये देखो मिंकी जो है ना आप चिंकी का इलाज करा लेगी। हम जाते हैं, जब तक के लिए वीडियो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। बाय बाय।